हेलो फ्रेंड्स। तो आपको आज एक नई जानकारी दे रहा हूँ रेलवे से रिलेटेड, जिसमें आपके पास बिना टिकट का भी आप ट्रैवल कर सकते हैं। जिसमें आपको मिनिमम एक प्लेटफॉर्म टिकट होता है, वो होना चाहिए। उसके बेस पे आप एक गार्ड सर्टिफिकेट जारी किया जाता है, जो ट्रेन मैनेजर के द्वारा जारी किया जाता है। उससे आप वो सर्टिफिकेट लेके आप ट्रेन में ट्रैवल कर सकते हैं, जिसमें आपको अगले स्टेशन में टीटी के द्वारा जो है फेयर है वो लेके बिना फाइन का आपको टिकट बना दिया जाएगा, जिससे आप उस ट्रेन में ट्रेवल कर सकते हैं। जय हिंद।